अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है अथर और जो मैं आज मौजूद हूँ वो शकील भाई के सेटअप में मौजूद हूँ। यहाँ पर काफ़ी अच्छे बर्ड्स हैं। एक और भी आपको दिखाऊंगा इनके सेटअप का और अंदर चलेंगे। यहाँ पर सबसे पहले जो चीज़ नज़र आई वो ग्रीनरी नज़र आ रही है और इसी पे पहले बात कर लेते हैं। एक बर्ड्स के लिए, एक बड़े बर्ड्स के लिए हों या छोटे बर्ड्स या पैरट, इनके लिए ग्रीनरी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक नेचुरल माहौल इनको मिलता है, इसी चीज़ से इनको मिलता है। ये आप देख रहे होंगे सेटअप इनका। अब चलते हैं अंदर की तरफ और बकाया चीज़ें दिखाते हैं। अच्छा, कोशिश करें अगर आपके पास जगह है तो लाजमी अपने सेटअप के ऊपर जो है वो ग्रीनरी का इस्तेमाल करें। ककड़ू फैमिली, चलते हैं इनके फार्म में अंदर और दिखाते हैं आपको शकील भाई का सेटअप माशाल्लाह से। माशाल्लाह यहाँ पर सारे जो हैं वो अलेक्जेंडर ही लगे हुए हैं और बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बॉक्स में जाना शुरू कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम शकील भाई, क्या हाल है? खैरियत से हैं? वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह का शुक्र है, आप भाइयों की दुआ। बस यहाँ पर देख सके। बिल्कुल बिल्कुल ज़रूर, आप आए, बहुत शुक्रिया। शकील भाई क्या क्या लगाया हुआ है आपने? और देखें, इस टाइम तो ब्रीडिंग सीज़न ऑन हो गया है। ऑन हो गया। अच्छा, और बहुत शुक्रिया आपने ब्रीडिंग सीजन में अंदर आने दिया। नहीं बहुत सारे कोई लोग कोई मसला नहीं, आप हमारे भाई हैं, इतनी मोहब्बत और खुलूस से आप तशरीफ़ लाएँ तो फिर इसमें ब्रीडिंग सीज़न को थोड़ा सा बाला ताक रखते हुए आपको बाकायदा कवरेज देनी है। और आप इतनी मोहब्बत से तशरीफ़ लाएँ अपने नाज़रीन के लिए, तो उनको हमने ये बताना है कि यार ब्रीडिंग सीज़न पे किन किन चीज़ों की एहतियात करनी चाहिए बर्ड्स की, और बर्ड्स में हमारे को किस तरह देखना है। अच्छा, मेरे पास ये काकाटू है, लेसर काकाटू का पेयर है, ठीक है जी। इसमें मेल बाहर है, फीमेल अंदर डब्बे में है। अच्छा जी, लाइट खुलना नहीं चाहूँगा। अच्छा, ये एक जोड़ा ये बैठा हुआ है, ये मेल बाहर बैठा, फीमेल इसके अंदर डब्बे में बॉक्स में। अच्छा, एक पेयर वो हमारा बैठा है। अच्छा, ये हमारे पास एलेक्जेंड्राइन के पेयर हैं माशाल्लाह। ये म्यूटेशन एलेक्जेंड्राइन है हमारे पास और ये कलरफुल बच्चे देते हैं इसमें। एक कलर ब्लड लाइन से है ये। हाँ, कलर ब्लड लाइन से है ये। ठीक ठीक, ये तकरीबन माशाल्लाह से काफ़ी सारे पेयर जो हैं वो बॉक्स के अंदर हैं। जी हाँ, क्योंकि ब्रीडिंग सीज़न ऑन हो गया ना। अब ब्रीडिंग सीज़न ऑन होने का मकसद ये है, मेरे पास मॉलिकन काकाटू का पेयर है। हाँ बिल्कुल, और ये भी जी हाँ ब्रीडिंग सीज़न की तैयारी पर है। बॉक्स लगा दिया इंशाल्लाह और जोड़े में अच्छी मूवमेंट है और आने वाले टाइम में शायद अल्लाह की ज़ात ने चाहा तो ये ब्रीड करेगा। अच्छा, इसका केज का साइज़ देखें, हमारे पास केज का डिफरेंट साइज़ है। हमारे पास ये केज थे बेसिकली मकाओ के, मगर जब हमारे पास मकाओ फोर सेल होगा तो हमने इसमें मॉलिकन काकाटू दे दिया। ये तकरीबन 3 फुट ऊंचा है और 3 फुट चौड़ा और 6 फीट गहरा। ठीक है, 6 फीट है। अच्छा, इसके बराबर में मॉलिकन काकाटू का पेयर है। अगर आपके पास ब्रीड करते हुए हाँ, तकरीबन ब्रीड करते हुए पेयर हैं सारे। उसकी वजह है कि हमारा ज़्यादातर काम बेबीज़ का है। हमारा सेल परचेज सिर्फ बेबीज़ में होता है, वो भी ग्रे पैरेट, पहाड़ी, रिंगने, कॉकरटू, मकाओ। हमारे बेसिकली इससे अलावा भी जो फॉर्म है उस पर भी हमारे पास बेबीज़ का ज़्यादातर काम है और हम कोशिश करते हैं या तो ब्रीडिंग पेयर फोर सेल करें या फिर बेबीज़ फोर सेल करें। उसकी असल वजह यह है कि लोगों को जितना बेबीज़ पालने में फ़ायदा होता है ना, उतना ब्रीडिंग पेयर में लोग सोचते हैं यार इतनी मेहनत, हमारे पास इतनी जगह नहीं है और हम इतनी जगह अफोर्ड नहीं कर पाएंगे। एक छोटा बेबी मिल जाए जिसको पाल के हम सर्वाइव करके और बहुत अच्छे अंदाज में रख सकें। अच्छा, माशाल्लाह से शकील भाई पेयर की प्रोग्रेस आना शुरू हो गई है। हाँ, तकरीबन प्रोग्रेस आना शुरू हो गई है। अक्सर व बेहतर डब्बों में तो अंडे नजर आ रहे हैं। हाँ, अच्छा, अंडे यहाँ पर बच्चों एक का चीज़ सिस्टम मुझे- शुरू आई है। थिंक मेरे पास आपको येलो नजर आया था एक। हाँ, मेरे पास लोटिनो एलेक्जेंड्राइन है टॉप पे। जो पाकिस्तान में हाँ, बहुत बहुत रेयर है, नहीं मिलते हैं। और ये कौन से कलर में आएगा? थोड़ा ये सा ऑलिव कहलाता है। आएगा ये। हाँ, मैं इसको अच्छा, आपने कलर मोटिशंस के ऊपर काम किया हाँ, आपके पास बिल्कुल, अलेक्जेंडर बिल्कुल। के अंदर, क्योंकि अलेक्जेंडर बहुत कम लोगों के पास कलर मोटिशंस हाँ, है। ये- और ये इसकी फीमेल नहीं, ये भी मेल है। पिछले साल के 2 बच्चे निकले थे इसी के आपके ऑलिव। पास है? हाँ, मेरे पास के ऑलिव अलेक्जेंडर के। इसमें मादा जो है वो स्पेंगल। ऑलिव जो है अपना कलर में जो है ना, ये बहुत ज़्यादा समझदार बंदे का काम है। अमूमन लोग जो है ना येलो को, ब्लू को, वाइट को पहचान लेते हैं, मगर ऑलिव वाइट वो कलर है अलेक्जेंड्राइन में जिसको लोगों का पहचानना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि वो कॉमन ग्रीन की तरह लग रहा होता है वो। ये तो जो बाज़ाहिर देखते हैं। शायद ऐसे नजर आ जाए आपको कितना फर्क हाँ। नजर आ रहा होगा। 2 नंबर से एक साथ रखे हैं। हाँ बिल्कुल। तो आप बिल्कुल ऑलिव के आपके पास बच्चे भी हैं, इन्हीं के बच्चे हैं? हाँ, ये इसी के बच्चे ऊपर भी मेरे पास ऑलिव में पेयर लगे हुए हैं, अलेक्जेंड्राइन में लुटिनो भी है। लुटिनो नजर नहीं आया। लुटिनो बिल्कुल मैंने टॉप पर है। बैक साइड से देखा था तो नजर आया था कि किसी से रोशनी पड़ रही है तो इसलिए वाज़ेह नहीं हो पा रहे। बिल्कुल, बिल्कुल। और माशाल्लाह से काफ़ी सारे पेयर जो हैं वो बॉक्स के अंदर है, फीमेल बॉक्स के अंदर है, मेल बाहर है।
लुटिनो का दाना अलेक्जेंडर मेरे पास पूरा पेयर है। ये है आपके हाँ, पास? पूरा पेयर है लुटिनो ओके, अलेक्जेंडर। माशाल्लाह, तो नजर नहीं आया आपको। और ये काकाटू की इसकी भी फीमेल अंदर है। हाँ ठीक है, एक लेग की है मैं काफी सारे पेयर। मेरे ख्याल से तो, क्योंकि अभी हमने पहली तारीख को चेक करेंगे, रोज़ाना की बुनियाद पर चेक भी नहीं ये होता है। बिल्कुल ठीक। ये मैं अपने तमाम उन दोस्तों के नॉलेज में इजाफा करने के लिए एक बात वाज़ेह तौर पे कह दूं कि आप परिंदों में जब एग आ जाए तो उन्हें कम से कम डिस्टर्ब करें। 15 से 20 दिन के बाद उनका डब्बा चेक करें कम से कम। अगर उन्हें बच्चों की आवाज़ आ जाती है, बेबीज़ की आवाज़ आ जाती है, तो आप उन्हें दाना पानी की मिकदार बढ़ा दें बनिस्बत उन्हें डिस्टर्ब करने के। और सॉफ्ट फूड वगैरह भी देता है। अच्छा, दाना पानी में बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जिसमें सॉफ्ट फूड दे सकते हैं हम, सब्ज़ी फल फ्रूट दे सकते हैं, मिक्स दाना दे सकते हैं। और इसके अलावा जो चीज़ परिंदा शौक़ से इस्तेमाल कर सकता है उसकी मिकदार बढ़ा दें। अगर वो सॉफ्ट फूड ज़्यादा शौक़ से खा रहा है वो दें, अगर वो पीनट वगैरह शौक़ से खा रहा है वो दें, क्योंकि इस टाइम उसने अपने अकेले के लिए नहीं खाना है, बल्कि उसके जो बॉक्स में बच्चे हैं उसने उनके लिए भी खाना है, उनको खाना है और खिलाना है। बिल्कुल। अहम चीज़ ये है कि लोगों में इस चीज़ के बारे में बिल्कुल अवेयरनेस नहीं होती। जब वो अंडे आते हैं तो बहुत ज़्यादा परिंदों को डिस्टर्ब करते हैं, अंडे ख़राब हो जाते हैं। अंडे ख़राब होने के बाद कहते हैं यार कि हमारे पास अंडे ख़राब हो गए, फर्टाइल एग्स नहीं हुए। हाँ यार अनफर्टाइल हो गए यार। वो सारा कसूर जो है परिंदों पे डाल देते हैं बनिस्बत अपने ऊपर डालने के। इसका तरीकाकार ये होता है कि आप आवाज़ सुन सकते हैं कि आवाज़ जो है आ जाती है, बर्ड्स की आवाज़ जो है वो आती है। ठीक है। बच्चों की आप इसको डिस्टर्ब ना करें, और बड़े बर्ड्स को तो स्पेशली आप डिस्टर्ब ही ना करें। छोटे बर्ड्स में तो फिर भी चल जाता है। बर्ड छोटा हो या बड़ा हो, मैं इस बारे में ये कह सकता हूँ, मेरी अपनी ज़ाती राय है कि बर्ड छोटा हो या बड़ा हो उसको आप जहाँ तक हो सके डिस्टर्ब कम से कम करें। मेरा कहने का मकसद ये है कि इनके क्लच जो है वो 2 होते हैं, मैक्सिमम 3 हो जाते हैं। बहुत कम लोग होते हैं जो 3 क्लच ले पाते हैं। ठीक है। छोटे बर्ड्स 4 से 5 क्लच कर देते हैं। अगर एक ख़राब भी होता है, आपका नए सीख लें शौक में, ठीक है, तो उसका इतना मसला नहीं है। लेकिन ये बड़े बर्ड्स में अगर एक क्लच ज़ाया होता है तो आपका साल पूरा ज़ाया होता है। बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है। इसी वजह से थोड़ा इसको आप डिस्टर्ब ना करें। ठीक है जी, अब चलते हैं इनसे जो है वो दूसरी चीज़ों की लेते हैं। काफ़ी सारे माशाल्लाह से पेयर लगे हुए हैं शकील भाई के पास। अस्सलाम वालेकुम शकील भाई, क्या हाल है, खैरियत से हैं? वालेकुम अस्सलाम। पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए हमारे सेटअप पे, और जो एक लोगों के आपके चैनल के तवस्सुस से जो लोगों को मालूमात की ज़रूरत थी, इंशाल्लाह मैं हाज़िर हूँ। और मेरी कोशिश ये है कि मैं अपने तजर्बे की बुनियाद पे जो अल्लाह की मेहरबानी से मुझे आने वाले वक्त में जो मैंने सीखा है और जो मैं मज़ीद लोगों को सिखाना चाह रहा हूँ वो है बर्ड्स के बारे में अवेयरनेस। अच्छा, अवेयरनेस से ऐसा है कि हम लोगों को परिंदे ख़रीदने का तो शौक़ है, मगर पालने के बारे में हमारे पास अभी तक वो अवेयरनेस हमारे पास मौजूद ही नहीं है जो चीज़ हम लोगों को चाहिए थी। अच्छा, उस हिसाब से हम ये देखते हैं कि लोग मार्केटों से माल ले आते हैं और उनको आसानी घर में लाने के बाद उनका दाना पानी सब्ज़ी फल फ्रूट उस चीज़ को या तो पूछना भूल जाते हैं या फिर उन्हें मालूम नहीं है, या फिर जिन लोगों से माल ख़रीदते हैं वो इतने तजर्बेकार नहीं है, उन्होंने मार्केट में माल आया ख़रीदा और बेच दिया। इस सूरत में ऐसा होता है कि लोगों को परिंदे रखने का पता ही नहीं होता कि उन्हें किस अंदाज़ में परिंदा रखना है। उसकी असल वजह ये होती है कि जब तक लोगों को मालूम नहीं होगा, जब तक लोग उस बारे में किसी भी किस्म की मालूमात ना दे सकते हैं ना ले सकते हैं। भाई सॉफ्ट फूड के ऊपर बात करते हैं। बहुत सारे लोगों को अवेयरनेस नहीं है कि सॉफ्ट फूड ब्रीडिंग से पहले, ब्रीडिंग के बाद किस तरह की डाइट देना चाहिए, इस हवाले से थोड़ी बात करेंगे। और थोड़ी सी केयर के ऊपर बात करेंगे इनसे, और न्यूट्रिशन के ऊपर बात करेंगे। आज तकलीफ जिन दोस्तों को यही बर्ड्स रखने का शौक है, हैंड टाइम की बर्ड्स की केयर, इस सारी चीज़ें शुरू करेंगे। स्टार्ट करते हैं सबसे पहले डाइट के हवाले से। 3 किस्म की डाइट रखी है आपने, ठीक है। अच्छा, पहले तो मेरी गुजारिश है कि नॉर्मल परिंदे को नॉर्मल डाइट देनी चाहिए। जिस परिंदे से हम ब्रीडिंग नहीं ले रहे हैं या जिस परिंदे को हमने ब्रीडिंग प्रोसीजर में नहीं डाला हुआ है, हम उसे ब्रीडिंग वाली डाइट नहीं दे सकते हैं। उसकी असल वजह है कि जो ब्रीडिंग वाली डाइट होती है वो बेसिकली बहुत गर्म होती है। उसमें हम बहुत सारे ऑयल वगैरह मिक्सअप करके लगाते हैं ताकि बर्ड्स में उसके हार्मोन्स एक्टिव हों। जब तक उसके हार्मोन्स एक्टिव नहीं होंगे, जब तक वो ब्रीडिंग प्रोसीजर की तरफ नहीं जाएगा। सबसे पहला काम ये होगा कि नर मादा का होना ज़रूरी है, सबसे पहला काम। जब तक नर मादा नहीं है तो ब्रीडिंग प्रोसीजर स्टार्ट नहीं हो सकता। फिर दूसरा अहम काम कि दोनों की एज बराबर होनी चाहिए, एक बहुत ज़्यादा बड़ा और एक बहुत ज़्यादा छोटा नहीं चलेगा। अमूमन ऐसा होता है कि लोगों ने बहुत बड़ा नर और बहुत पट्टी मादा डाल देते हैं ब्रीडिंग प्रोसीजर के चक्कर में, फिर उसे दर्जनों फार्मूले दे रहे होते हैं कि यार ये फार्मूला लगाया ब्रीड नहीं आई, वो फार्मूला लगाया ये दाना डाला, हर किस्म का सब कुछ दे दिया, ब्रीड नहीं आई। तो मेरा उन लोगों से गुजारिश है कि परिंदे की उम्र पूरी होनी चाहिए, नर मादा 100% हो। अगर नर मादा की अवेयरनेस नहीं है आपके पास तो आप या तो उनका DNA करा लें, और अगर DNA से आपको नहीं मिल पाता है कोई ऐसा बंदा जो DNA करे, तो आप जो है किसी तजर्बेकार शख्स को वो दिखा दें
कि यार ये हम दिखा रहे हैं और इसमें आप नर मादा की चॉइस करके इनके एज फैक्टर हमें बता दें। उस सूरत में ऐसा होता है, जब तक परिंदे की एज पूरी नहीं होगी जब तक वो ब्रीड नहीं कर सकता। तो चलते हैं डाइट की तरफ, पहले जो है नॉर्मल डाइट के ऊपर चल लेते हैं। जी अच्छा, मेरे पास लोगों ने बेहद मुझे इस बारे में क्वेश्चन आंसर किए कि शकील भाई आपके पास 3-4 किस्म के प्याले होते हैं और उनमें डाइट होती है, तो उस बारे में तफसीली बता दें। आज मैं आपके चैनल के तवज्जुह से लोगों तक ये इंफॉर्मेशन फराहम कर रहा हूँ कि यार ये नॉर्मल डाइट है जो हम सीज़न से पहले और सीज़न के बाद दे सकते हैं उन जोड़ों को जिनसे हमने ब्रीड नहीं लेनी है। ये उन जोड़ों की डाइट है। इस डाइट में क्या-क्या चीज़ें? अच्छा, इस डाइट में तकरीबन 7-8 रंग की चीज़ें हैं। 7-8 रंग की चीज़ें आप बआसानी हमारे को आम दुकान से मिल सकती हैं। इसमें गंदम, ज्वार, जई, सनफ्लावर और अपना खुर्तुम, भंग और मोटा बाजरा मिक्स अंदाज़न इस किस्म की चीज़ें मौजूद हैं जो परिंदे की खुराक के लिए अहम तरीन है। लाल चावल की क्वांटिटी? अच्छा, उसकी एक वजह है कि लाल चावल तोता बहुत कम इस्तेमाल करता है। हम डालते इसलिए कि ये खुराक का हिस्सा है। जैसे कि आटे में नमक डाला जाता है इस तरीके से कि रोटी अच्छी लगे। ऐसे नहीं डालेंगे कि आप 1 किलो आटे में 2 किलो नमक डाल दें, तो वो तो कुछ बनेगा नहीं, बल्कि वो तो ख़राब हो जाएगा। इसमें लाल चावल की मिकदार ना होने के बराबर है, मगर है ज़रूर। और सबसे ज़्यादा मिकदार जो है वो सनफ्लावर। उसकी असल वजह ये है कि तोता शौक़ से सनफ्लावर ज़्यादा शौक़ से इस्तेमाल करता है। और सनफ्लावर इस्तेमाल करने की असल वजह ये है कि हमारे यहाँ बहुत से लोग सिर्फ़ और सिर्फ सनफ्लावर दे देते हैं। तो मेरी गुजारिश ये है कि आप उन्हें सनफ्लावर ना दें, सनफ्लावर से रिलेटिव बहुत सारी चीज़ें वो मिक्स करके दें। क्योंकि उनकी डाइट, उनकी जिस्म की रिक्वायरमेंट होती है, जी, जो चीज़ें होती हैं, ठीक है, हर मिनरल्स अलग होते हैं, हर फ्रूट्स के अंदर हर चीज़ अलग होती है। जी हाँ, इसमें कोई शक नहीं है। हर चीज़ में बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं जो उसकी बॉडी के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती हैं। और अगर हम बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमें नहीं मालूम है तो हम लोगों से मालूमात करके वो चीज़ दे सकते हैं। सिर्फ सनफ्लावर देना मेरे अपने तजर्बे से नुकसानदेह। अगर मिक्स दाने में सनफ्लावर की मकदार भले ज़्यादा करते हैं आप, मगर उसके साथ 7-8 आइटम और डाल दें, उन तमाम आइटम का जो मिक्सचर बनेगा वो ऐसा मिक्स दाना बन जाएगा जो आप बाआसानी दिखा सकते हैं दुकानदार को, यार ये चीज़ें मुझे चाहिए और इस चीज़ की रिक्वायरमेंट है, किस अंदाज में कैसे मिलेगा। तो देखिए, आपको ये बात करते हैं जो ब्रीडिंग इसका दाना है इसमें क्या फ़र्क है और कॉमन के अलावा? अच्छा देखिए जी, कॉमन दाना ऐसा होता है वो हम हर बर्ड को दे सकते हैं। जिससे ब्रीड करानी हम उसको भी दे सकते हैं और जिससे ब्रीड नहीं करानी हम उसे भी दे सकते हैं। मगर जो स्पेशली दाना ब्रीडिंग के लिए बनता है वो सिर्फ हमने उसी बर्ड को देना है जिससे हमने ब्रीड लेनी है। उसकी असल वजह ये है हमारे पास कि जिस परिंदे के हमने हार्मोन्स एक्टिव करने हैं दाने के ज़रिए, क्योंकि ये दाना दवाई इसके ज़रिए हार्मोन्स एक्टिव होते हैं। ये किसी प्रैक्टिकल के ज़रिए नहीं होते हैं, ना किसी वर्जिश के ज़रिए होते हैं। हार्मोन्स एक्टिव करने के लिए मेडिसिन दी जाती हैं, हार्मोन्स एक्टिव करने के लिए दाना और सॉफ्ट फूड दिया जाता है। अच्छा, एक बात यहाँ पर लोग इसको विटामिन जाते हैं, विटामिन भी एक अच्छी चीज़ है, लेकिन ज़्यादा ज़रूरी चीज़ जो है वो नेचुरल डाइट से अगर कवर हो जाए तो। आपका सवाल बहुत ज़बरदस्त है। मैंने लोगों को इस बारे में बारहा समझाने की कोशिश की मुख्तलिफ चैनल के ज़रिए कि देखिए जी, आप जितना डाइट पे ख्याल रखेंगे, दाना, पानी, सब्ज़ी, फल, फ्रूट, ये इन चीज़ों का आप नॉर्मल नहीं लें। ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ें हैं और बआसानी परिंदे के अंदर वो चीज़ें मुहैया करती हैं जिसमें मिनरल्स, कैल्शियम, फास्फोरस, इवन उसके बॉडी का हर एक चीज़ को मुतवाज़न रखने के लिए जिससे उसके अंदर क़ुव्वत इतनी बढ़ जाए कि वो ब्रीड कर सकें। अच्छा शकील भाई, एक बात यहाँ पर मैं कहूँगा, जैसे कि बड़े जितने भी बर्ड्स हैं, अलेक्जेंडर हो गए या रिंगनेक मकाओ फैमिली, ग्रे पैरेट, इनकी डाइट के अंदर फ्रूट्स भी आते हैं, वेजिटेबल्स भी आती हैं, नट्स भी आते हैं और सीड्स भी आते हैं। ठीक है, बहुत सारे लोग इसको फॉलो नहीं करते। देखिए, जो लोग फॉलो नहीं करते उन्हें तो होता है नुकसान। उसकी असल वजह यह है कि अमूमन हमारे यहाँ जब इंपोर्टेड माल आता है बाहर से इंपोर्ट हुआ हुआ, तो उन बर्ड्स के कलर जो होता है ना हमारे बर्ड्स के कलर से बहुत ज़्यादा डिफरेंट होते हैं। उनमें ज़मीन आसमान का फ़र्क नज़र आता है। अगर हमारे पास येलो है तो बहुत फीका येलो है, वहाँ से जो येलो आ रहा है बहुत डार्क येलो आ रहा है। हमारे पास ग्रीन है, बहुत लाइट ग्रीन है, वहाँ से जो ग्रीन आ रहा होता है वो बहुत ही ज़्यादा डार्क ग्रीन आ रहा होता है। ये चीज़ हम लोगों को सोचनी है कि यार हम कौन सी ऐसी डाइट है जो नहीं दे पा रहे हैं और कौन सी ऐसी डाइट है जो हमें देनी चाहिए, मगर हम अपनी बेवकूफ़ी की वजह से या ना तजर्बेकारी की वजह से हम नहीं दे पाते हैं। फिर हम सारा इल्ज़ामात या तो बर्ड पे डाल देते हैं या फिर जो बंदा अपना मार्केट में माल सेल परचेज़ करा उस पर डाल देते हैं। और अपने ऊपर हम कोई चीज़ इसलिए नहीं डाल पाते कि यार हमारी तो गलती है ही नहीं,
हत्ता कि सबसे बड़ी गलती हमारी, हम बर्ड्स लेने से पहले मुकम्मल उसकी मालूमात इकट्ठी करें। नेट के ज़रिए, तजुर्बेकार लोगों के ज़रिए, मार्केट में बहुत सारे लोग मौजूद हैं, इंटरनेट पे बहुत सारे लोगों ने अपनी वेबसाइट बनाई हुई है, लोगों ने बाकायदगी से इस बारे में बहुत अच्छे चैनलों के ज़रिए बात कर रहे हैं, लोगों तक अपनी बात पहुंचा रहे हैं। अच्छा, उस बात का एक मकसद होता है, अगर आप वीडियो को आखिर तक देखेंगे और चैनल को अगर 100% सब्सक्राइब करेंगे तो उससे बेनिफिट ये होगा, जो चैनल पे काम कर रहा है उस शख्स की हौसला अफजाई होती है और वो फिर मज़ीद मालूमात के लिए आगे बढ़ता है कि यार मैंने मेहनत की, मैं किसी तजर्बेकार शख्स के पास गया, वहाँ से बहुत सी चीज़ें मैंने लेकर आवाम के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट छोड़ी हैं। अब जिन लोगों को उससे फ़ायदा होता है वो दुआ गो होंगे। हमें लोगों से पैसे थोड़ी चाहिए, ना चैनल को पैसे चाहिए, हमें तो ये चाहिए यार कि लोगों की अवेयरनेस हो जाए, लोगों के बर्ड, कीमती बर्ड बहुत अच्छी हालत में आ जाएं, वो ब्रीड करें, ब्रीड करने का शौक़ आगे फैले और बढ़े। हम कभी नहीं चाहेंगे कि शौक़ ख़त्म हो जाए, शौकीन ख़त्म हो गए तो काम ख़त्म। शौकीन है तो काम भी चल रहा है, और जितने चैनल वाले हैं वो सब मेहनत इसीलिए कर रहे हैं कि यार चैनल को आगे बढ़ाने के लिए सबसे अहम तरीन चीज़ ये है कि लोगों का चैनल पे इत्मीनान करना, और उस चैनल पे लोग जो है पूरी वीडियो को देख के और जो उसमें काम की चीज़ें वो निकाल के और अपने बर्ड्स पे इस्तेमाल करें। जी जनाब, यहाँ बात हो गई सर्च के हवाले से, विटामिन के हवाले से। मैं ज़रूर कहूँगा कि तमाम बर्ड्स को विटामिन अगर आप देखते हैं तो एक अच्छी चीज़ है, लेकिन नेचुरल डाइट जितने भी बड़े बर्ड्स हैं इनके लिए लाजमी है। अच्छा शकील भाई, एक बात करें यहाँ पर सॉफ्ट फूड के हवाले से। ठीक। और सॉफ्ट फूड में आप क्या क्या चीज़ें दे रहे हैं, इसका प्रोसेस क्या क्या है? अच्छा देखिए, सॉफ्ट फूड में मेरे पास 4 से 5 रंग की चीज़ें हैं। अच्छा, इनमें 2 तरीके का सॉफ्ट फूड होता है। एक तो सॉफ्ट फूड वो होता है कि जिससे हम इनको उगा लेते हैं, इनकी जड़ वगैरह निकाल लेते हैं, स्प्राउट जो कहलाएगा। जी, वो स्प्राउट कहलाता है, वो भी सॉफ्ट फूड की एक किस्म है। और एक सॉफ्ट फूड वो होता है जो हमने 2-3 दिन दाने को भिगो दिया और रोज़ाना की बुनियाद पे हम उसका पानी निकालते गए, फ्रेश रखा उसको, वो इस तरीके का सॉफ्ट फूड। दोनों ही सॉफ्ट फूड होते हैं, मगर एक का तरीक़ेकार होता है कि वो ब्रीडिंग जोड़ों को दिया जाता है और एक नॉर्मल जोड़ों को दिया जाता है। अच्छा, ये नॉर्मल जोड़ों को इसलिए दिया जाता है, इसमें तमाम चीज़ें मौजूद हैं। इसमें गंदम, चना, मकई, हरा मूंग, ज्वार, ये 4-5 आइटम इसलिए हमने डाले कि बहुत से तोते भीगा हुआ दाना बहुत शौक़ से खाते हैं। अच्छा, लोग क्या कहते हैं, साबुत दाना डाल के चले जाते हैं, तोते थोड़ा दाना उठाया, पानी के प्याले में डाला, उससे निकाल के खाया। अमूमन तोते इस तरह भी करते हैं। इससे पानी बहुत ज़्यादा गंदा इससे पानी बहुत ज़्यादा गंदा होता है और बैक्टीरिया भी हो जाता है, क्योंकि पानी के अंदर कोई चीज़ अगर डिप करके और अगर उस पानी को ज़ाया नहीं किया जाएगा तो वो फिर बैक्टीरिया का घर बन जाएगा। उससे हमारा बर्ड बीमार होने का ख़तरा ज़्यादा है। उसकी असल वजह यह है कि अगर हम बर्ड को वो तरीक़ेकार करके दें जो तरीक़ेकार उसका नेचुरल है, वो सबसे बेस्ट है। तो ये नेचुरल तरीक़ेकार, ये आप उन जोड़ों को भी दे सकते हैं जो बच्चों से तैयार हो रहे हैं, उन जोड़ों को दे सकते हैं जो ब्रीडिंग की तरफ आ रहे हैं, और उन नॉर्मल जो बच्चों को दिया जा सकता है जो हैंड फीड छोड़ के सेल्फ फीड पे आना शुरू हुए हैं। ये स्टार्टिंग वाला बर्ड के लिए बहुत अहम चीज़ है। अच्छा शकील भाई, इसमें फ्रूट के अंदर और वेजिटेबल आप इसमें क्या क्या दे रहे हैं, और फलियां या मटर टाइप की चीज़ें, इसमें क्या क्या चीज़ें आ रही हैं? अच्छा देखिए, फ्रूट में हम जो है ना वो 3 से 4 रंग का फ्रूट लगा रहे हैं। इस टाइम सीज़न शुरू है सर्दी का, सर्दी के हिसाब से हम अनार और उनको अमरूद, सेब और माल्टा या मौसमी, ये 4 आइटम हम काट के छोटे छोटे पीस में हर जोड़े को एक एक पीस लगा देते हैं हर फल का। और जो अभी बच्चे जैसे आ जाएंगे तो भुट्टे का इस्तेमाल स्टार्ट देखिए, अगर बच्चा जब आता है फिर हमारी कोशिश ये होगी काला चना भिगो के और स्प्राउट निकाला जाए। स्प्राउट निकाला जाए। उसकी वजह ये है कि बच्चों के लिए अहम तरीन जो खुराक है वो स्प्राउट है, क्योंकि माँ बाप जितना जल्दी उसको खा के हजम कराएंगे उतनी जल्दी बच्चा ग्रोथ करेगा। तो हेल्दी सोर्स ऑफ प्रोटीन है जी, जितनी जल्दी बच्चे के अंदर प्रोटीन जाता है, साइज गेन प्रोटीन से ही होता है। बिल्कुल बिल्कुल सही। ठीक है, ये जितनी भी दालें हैं ये सब प्रोटीन है, ठोस प्रोटीन है इसके अंदर बहुत ज़्यादा। और ये जो सॉफ्ट फूड होता है तमाम बर्ड्स के लिए, जो बच्चे आते हैं तो ज़्यादा हेल्दी होता है। अच्छा, कौन जो है भुट्टा, जी, कच्चा भुट्टा, जी जी बिल्कुल, वो भी बहुत ज़्यादा बेस्ट है और उन जोड़ों के लिए ज़्यादा बेस्ट है जो बच्चे लेके बैठे होते हैं। ठीक है। अच्छा शकील भाई, ये आप जो है विटामिन में क्या चला रहे हैं? और मैं देखिए, विटामिन में ऐसा था, अभी मेरे पास मैंने प्रॉपर विटामिन हम बाहर से मंगवाते हैं, इम्पोर्टेड। अभी मैंने इस साल मैंने कोशिश ये की कि मैंने विटामिन्स को छोड़ के और मैंने उनके जो डाइट पे जो फोकस किया ना, वो सबसे बेस्ट ये था कि हर शख्स बोलता है यार मैंने विटामिन्स लगाए और रिजल्ट नहीं आया है। अच्छा, उसके एक्स के बहुत ज़्यादा रिपोर्ट्स आ रही थी। जी जी बिल्कुल बिल्कुल, बहुत ज़्यादा रिपोर्ट आ रही थी और उसके हिसाब से लोगों का जो रुझान था ना वो ज़्यादातर मेडिसिन की तरफ जा रहा था कि यार मेडिसिन डालेंगे तो यूँ आ जाएगा, मेडिसिन डालेंगे तो यूँ आ जाएगा। मैंने इस साल टोटल मेडिसिन को यकीन करें डिनाई किया है कि नहीं यार, मेडिसिन अब कम से कम
ना होने के बराबर। एक डिस्प्रिन भी नहीं देनी है तोते को। अच्छा शकील भाई, मैंने अपना एक एक्सपीरियंस शेयर करूँगा, आप मेरे से बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस वाले हैं, लेकिन आपसे एक मशवरा भी हो जाएगा। Thank बात याद आई, मैंने लास्ट टाइम मेरे पास अनफिडेंट एग्स आए थे, इस दफ़ा मैंने अपने बर्ड्स के एक मेथी का इस्तेमाल, ग्रीन मेथी, ठीक है, पालक, इन 2 चीज़ों का इस्तेमाल मैंने बढ़ाया और माशाल्लाह से बहुत अच्छा रिजल्ट रहा। बिल्कुल सही। अच्छा देखिए, ग्रीन मेथी और पालक, पालक के बारे में किसे नहीं पता यार कि आयरन से भरपूर है भाई। वो तो आप ऐसा है कि अगर आप कोई भी चीज़ नहीं डालते हैं, आप सरसों का साग, मेथी का साग और पालक का साग, ये 3 साग लेके इनकी आप बिल्कुल कटिंग कर लें और इनका एक स्प्राउट टाइप का बन जाएगा। बस हर जोड़े को थोड़ा थोड़ा लगाते जाएं, आप यकीन करें आपको किसी मेडिसिन की ज़रूरत ही नहीं है। अच्छा, ये सॉफ्ट फूड के अंदर मिक्स भी कर सकते हैं? ये आप सॉफ्ट फूड में मिक्स भी कर सकते हैं, ये भी बहुत बेस्ट है। इस टाइप का सॉफ्ट फूड के जी। अंदर आप मिक्स कर लें तो बहुत अच्छा, सोर्स हो जाएगी। एक और चीज़ मैं बताना भूल गया कि चुकंदर का पत्ता वो बहुत बेस्ट है। वो आपके बर्ड की ब्लड लाइन के लिए ऐसा है कि उसकी तमाम ब्लड लाइन को जो मजबूत और करेगा और उससे बर्ड आपका बड़ा हेल्थी होगा और मजबूत रहेगा। अच्छा, मैं अपना एक एक्सपीरियंस शेयर करूँ चुकंदर के हिसाब से। मेरे पास एग्जीबिशन ब्रीड नहीं कर रहे थे, तो मैंने चुकंदर और चुकंदर का पत्ता, ठीक, रेड कलर का जो होता है, ये देना चाहिए। और चुकंदर को फाइन चॉप किया और इसका ये पत्ते ठीक है, और मेथी, अल्हम्दुलिल्लाह आज एग्जीबिशन की ब्रीड आ रही है। और सबसे अहम हम ना चुकंदर के साथ गाजर भी उसको बिल्कुल छोटे छोटे पीस बना लेते हैं कद्दूकश के ज़रिए करके, और एक तरीके का वो जाल बन जाता है। जब हम वो परिंदों को लगाते हैं, आप यकीन करें तोते इतने शौक से वो चुकंदर और गाजर खाते हैं। उसके बाद आप देखें बर्ड्स की फिनिशिंग, उसकी शाइनिंग, उसके कलर और उसका रिजल्ट पे बहुत अच्छा असर पड़ता है। वो असर इसलिए पड़ता है कि उनको वो विटामिन मिल जाते हैं जो उनकी ज़रूरत है। सीज़न सर्दी का शुरू हुआ, हम सब लिहाफ में चले जाएंगे, तोते के पास लिहाफ नहीं है, मगर उसके बाद वो प्रोटीन और कैल्शियम मौजूद है उसके बदन में। जितना ऑयल होगा, जितनी चर्बी होगी, उसको सर्दी नहीं लगेगी। कमज़ोर बर्ड मर जाएगा, सेहतमंद बर्ड ब्रीड करेगा। बिल्कुल बिल्कुल ठीक बात है। अच्छा, यहाँ पे जो शाइनिंग की बात आती है, बहुत सारे दोस्त कहते हैं कि हमारे बर्ड्स के पास, मैं नेशनल राइट की बात कर रहा हूँ, मेडिसिन तो बहुत सारी मेडिसिन हैं, ठीक, लेकिन पाकिस्तान में उस तरह की मेडिसिन नहीं है। हाँ, अभी लोगों ने इस बारे में कोशिश कर रहे हैं कि बाहर से जो बर्ड्स की मेडिसिन है वो अरेंजमेंट करें। और सबसे अच्छी बात यह है कि अब पाकिस्तान में 1-2 अच्छे डॉक्टर भी आ गए हैं बर्ड्स के हवाले से। लेकिन शकील भाई, उस लेवल के नहीं है जिस लेवल के डॉक्टर होने चाहिए, जिस तरह से पाकिस्तान में काम है। बिल्कुल, मैंने देखा कि तुक्के के हिसाब से हम भाई देखें, यहाँ पे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो तुक्के पे काम कर रहे हैं, मगर 2 डॉक्टर पाकिस्तान में ऐसे हैं जिनसे एक से मेरी बात हुई है, और इंशाअल्लाह ताला आने वाले वक्त में मैं आपके चैनल के तवज्जुह से डॉक्टर साहब का इंटरव्यू लगाऊंगा। और वो बहुत काबिल डॉक्टर हैं, बर्ड्स के हवाले से बाकायदा वो ऑपरेशन कर रहे हैं बर्ड्स का, और वो कामयाब हुआ है। काफ़ी सारे लोगों ने इंशाअल्लाह ताला इस बारे में, मैं खुद कोशिश करूँगा। सवालात हैं कि जैसे जो मैं खुद पर्सनली उनसे करना चाहूँगा। बिल्कुल सही, और लोगों उससे बताएंगे कि सवाल, बल्कि हम लाइव इनसे करेंगे। तो शकील भाई, मेडिसिन के हवाले से बात जो चली थी, मैं अपनी बात एक्सपीरियंस शेयर कर रहा था। जितना मैंने कवर किया है सॉफ्टवेयर के हवाले से, ठीक है, जितना बर्ड्स मेरे पास रिकवर हुआ है, बिल्कुल सही, उससे मेडिसिन से वो फर्क नहीं आया। नहीं, मेडिसिन से प्राइम जो मेडिसिन है बिल्कुल सही, बेहतर है। बिल्कुल। देखिए, प्राइम जो है ना, बेसिकली प्राइम मेडिसिन है। एक तो सबसे पहली बात, हमारे यहाँ सबसे अहम तरीन चीज़ ये कि मेडिसिन ओरिजिनल मिल जाए। हमारे यहाँ एक बंदा मंगाता है, उसकी डुप्लीकेट दूसरा बंदा बना लेता है। अब हम जब बाज़ार जाते हैं, ये प्रोडक्ट है, ये ओरिजिनल है या डुप्लीकेट मुझे नहीं मालूम, मैंने पैसे दिए, मुझे चीज़ मिल गई। अब ये डुप्लीकेट है, इसका रिज़ल्ट नहीं है, ओरिजिनल का रिज़ल्ट है। प्राइम में प्रॉब्लम ये थी कि उसका रिज़ल्ट ओरिजिनल का ज़्यादा अच्छा, डुप्लीकेट का रिज़ल्ट ही ना होने के बराबर है। और हमारे यहाँ ऐसा हुआ है कि जहाँ सस्ता हुआ लोग वहीं दौड़ गए। थोड़ी सी महंगी थी, लोगों ने यू टर्न मार लिया, नहीं यार मुझे ये नहीं चाहिए, महंगी है, वहाँ सस्ती मिल रही है। अच्छा, प्राइम एक बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है। हाँ, अच्छा, अभी क्या कर रहे हैं बहुत सारे शॉप वाले, मैं जानता हूँ पर्सनली, 1 kg का पैक मंगाते हैं, उनको पैसे में करके, और बहुत अच्छा तरीके से आ रहे हैं, ठीक है, और अच्छे रेट में और अच्छी चीज़ मिल रही है। देखिए, लेकिन प्राइस थोड़े ज़्यादा है। मैं आज फिर आपको कहूँगा, अगर प्राइस ज़्यादा है कोई मसला नहीं, चीज़ जेन्युइन होनी चाहिए। बिल्कुल, अगर चीज़ जेन्युइन नहीं है तो आपके, अगर आप 100 रुपये भी खर्च करें मेडिसिन पे, तो वो एक तरीके से टैल्कम पाउडर है भाई। 100 रुपये का 1 किलो मिलता है, वो आपको 1 ग्राम दे रहा है। बस यही बात है। अच्छा शकील भाई, ये इसके अलावा ये क्या चीज़ें हैं आपके पास? ये मेरे पास एक बेबी निकला था, ये मेरे पास एक फीड एक दोस्त हमारे देकर गए, तो उनसे मैंने फीड ली थी। ये बेसिकली बेबी पालने के लिए बहुत बेस्ट है। इस मौसम में अगर कोई छोटा बच्चा आ जाता है सीज़न से पहले, तो हमारे पास कोशिश ये होती है कि हम सीज़न से पहले हम ये उसको फीड दे दें, और ये बहुत एक तरीके से बहुत बेस्ट है उसकी अपना ग्रोथ के लिए। शकील भाई, एक बात यहाँ पर करेंगे कि अभी जैसे सीजन स्टार्ट हो गया है, ठीक, और नॉर्मली पाकिस्तान कराची के अंदर बात करें तो कितने % लोगों के पास अलेक्जेंडर के बच्चे आए होंगे अभी तक? देखें, इस वक्त कराची में अगर 100 फार्म हैं
तो तकरीबन 100 में से 5% लोगों के पास बच्चा आना शुरू हो गया। इस वक्त अभी सीज़न स्टार्ट नहीं हुआ, होने वाला है। अभी अगर मेरे यहाँ 40 बॉक्स लगे हैं तो मुश्किल से 4-5 में अंडे आए होंगे। अब आहिस्ता आहिस्ता बढ़ेगा, बच्चे अंडे आते जाएंगे। मैं ये नहीं कह रहा कि 40 से 35 में अंडे आ गए, ऐसी बात नहीं है। मैं सच की बुनियाद पे काम ये करूँगा कि अभी सीज़न शुरू हुआ है, अंडे आना शुरू हुए हैं। इंशाल्लाह अगले महीने की पहली तारीख तक अंडे फुल हो जाएंगे, उससे अगले महीने बच्चे आना शुरू हो जाएंगे। ये मेरा एक सवाल इसलिए था कि मेरे पास बहुत सारे लोगों के सवाल आ रहे थे कि हमारे पास परेशान हो रहे हैं लोग कि सर्दी तो पड़ रही है लेकिन ब्रीड नहीं आई है। आएगी और जनवरी तक जो है इंशाल्लाह ताला, इंशाल्लाह बिल्कुल। मसला ये भी है जिन दोस्तों के पास अगर 1-2 बर्ड्स होते हैं, 1-2 पेयर होते हैं तो वो ज़्यादा डिस्टर्ब होते हैं। अगर ज़्यादा बर्ड्स होते हैं तो उसमें ये होता है कि आपके 5-6 बर्ड्स की ब्रीड आना शुरू हो गई तो आप थोड़ा आशा हो जाता है कि बकाया की आ जाएगी। बिल्कुल। जो कम बर्ड्स होते हैं वो थोड़ा देर में उनका माहौल वो नहीं मिला हुआ था। देखिए ज़्यादा बर्ड्स होते हैं। पहले तो मैं आज आपकी एक बात बताऊँ, बर्ड्स कम हों या ज़्यादा हों, अगर बर्ड अपने आप को कंफर्टेबल महसूस करेगा वो ब्रीड करेगा। ज़्यादा बर्ड हैं, डिस्टर्ब हैं, ब्रीड नहीं आएगी। कम बर्ड हैं, डिस्टर्ब नहीं है, ब्रीड आ जाएगी। जितनी अच्छी डाइट देंगे उतनी अच्छी ब्रीड आएगी, जितनी अच्छी डाइट नहीं देंगे उतनी अच्छी ब्रीड नहीं आ सकती। जो तरीके कार है सही मायनों में लोग सोच रखते हैं ना कि यार हमने बर्ड डाला, डाइट दी, यार वो प्रॉपर, यार सब कुछ तो दे दिया। मैंने भाई सब कुछ दे दिया मगर वो नहीं दे सके जो उसकी ज़रूरत थी। उसको प्राइवेसी चाहिए, उसको जंगल माहौल चाहिए, उसको ग्रीन प्लांट चाहिए, उसको मुकम्मल चिड़ियों का, परिंदों का चहचहाना चाहिए। बड़े बर्ड को वो कंफर्टेबल होकर फिर अपने हार्मोन्स एक्टिव करेगा, फिर क्रॉस करेगा, फिर अंडा आएगा और फर्टाइल होगा। अच्छा, एक चीज़ बहुत बड़ा एक सवाल आता है कि फीमेल मेल को मार रही होती है, ठीक, इसकी क्या वजह होती है? देखिए दोनों बिल्कुल रेडी हैं, ब्रीड बिल्कुल कंफर्म मेल फीमेल है, उसके बाद फीमेल जो है वो मेल को मार रही है। असल आज मैं आपको इस बारे में, शायद लोगों को मालूमात बिल्कुल भी इस बारे में ज़रा सी भी नहीं है। वो मालूमात ये थी कि फ़ीमेल मेल को जब मारती है कि एक तो वो फीमेल बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होती है, आपकी वजह से आपके सेटअप में डिस्टर्ब है, पहला ऑप्शन। दूसरा ऑप्शन ये कि फ़ीमेल के हार्मोन पहले एक्टिव हो गए, नर के एक्टिव नहीं हुए। सबसे अहम तरीन वजह, अगर नर के हार्मोन्स एक्टिव हो जाते हैं तो वो फीमेल का एग्रेसिवपन कवर कर लेता है, और अगर उसके हार्मोन्स एक्टिव नहीं हो पाते हैं और फीमेल डिस्टर्ब होने की वजह से नर पे अटैक करती है, नर को मार देती है। अमूमन ऐसा बहुत सारी जगहों पे हुआ है और छोटे बर्ड में ज़्यादा हुआ है, जैसे रिंगनेक हो गया और बजरी घर हो गया, और अपना इसका नॉर्मली जो अपना पसनाटा फैमिली में ऐसा आ जाता है फिशर में कि ये ज़्यादातर जोड़े हमला कर दें एक दूसरे के ऊपर और एक आधा फारिग हो जाता है। बड़े बर्ड में ऐसा होता है कि बड़ा बर्ड की जगह बड़ी होती है और जो फार्मर होता है उसका जो ना अपने बर्ड की तरफ तवज्जो होती है। अगर कोई जोड़ा लड़ता है तो वो फौरी तौर पे उसको हंगामी बुनियाद पे अलग कर लेता है। अच्छा, इस अलग करने में सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि एक दूसरे की जान बच जाती है, इंश्योरेंस हो जाता है कि परिंदे की जान बच गई। 2 महीने 1 महीने बाद दोबारा जब जोड़ा खड़ा करते हैं तो वो उससे ज़्यादा एक्टिविटी में होता है। अच्छा, लेकिन खर्च करेंगे प्रॉब्लम्स कर रहे हैं तो बेहतर ये होता है कि पेयर को हटा के दूसरे फीमेल मेल चेंज कर दिया जाए। ऐसा पॉसिबल होता है, अगर ऐसा मौजूद नहीं है फिर आप क्या करेंगे? फ़र्ज़ करें अगर आपके अलेक्जेंड्राइन का पेयर है, पिछले साल उसने ब्रीड करी थी, इस साल वो लड़ पड़े, अब आपके पास स्टपनी के तौर पे कोई बर्ड है ही नहीं, आप उनको अलग अलग करें, उनको शावर वगैरह दें ताकि फ़ीमेल का एग्रेसिवपन कम हो, मेल का जो उसके अंदर जो कमज़ोरी है वो आप देखें, उसको दाना पानी का जो प्रॉब्लम है वो पूरा करें, और पहले केज में मेल को छोड़ दिया जाए और अच्छी तरह उसको पानी का स्प्रे किया जाए ताकि अगर वो किसी भी चीज़ की घबराहट, झुंझलाहट या परेशानी है वो उसकी दूर हो जाए। एक तो चीज़ ये हो जाए कि उसकी परेशानी दूर हो जाए, और दूसरी अहम तरीन चीज़ ये होगी कि वो जो बर्ड लड़ रहा था ना, उस लड़ाकू बर्ड को छोटे खाने में डाल दिया जाए ताकि उसका लड़ना और झगड़ना वो तकरीबन कम हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा छोटे पिंजरे में। अब जो परिंदा कमज़ोर था और ज़रूरत से ज़्यादा उसकी पिटाई हो रही थी, उसको बड़ा केज दे देंगे ताकि वो अपने आप को कंफर्टेबल महसूस करेगा और उस केज के अंदर वो इतना मजबूत हो जाएगा। अगर वही फीमेल हम उसको 2 महीने 1 महीने बाद देंगे तो मैं गारंटी से कह रहा हूँ इंशाअल्लाह ताला फिर उस फीमेल को काबू कर लेगा। तो फिर उसका वो घर बन जाएगा। बिल्कुल, वो उसका घर बनेगा, वो अपने पूरे उस केज से मानूस होगा और किसी और को वो फीमेल जो है वो मेल को एक्सेप्ट जल्दी करेगी। हाँ बिल्कुल, जल्दी एक्सेप्ट यूँ करेगी कि वो छोटे केज से बड़े में जाएगी ना तो वो एक्सेप्ट कर लेगी। बड़े केज से छोटे में जाने के बाद तकरीबन बहुत दिन लग जाते हैं परिंदों को एडजस्ट होने में। अच्छा, एक चीज़ यहाँ पर जो मेल को अगर फीमेल मार रही है तो इसमें के मेल के अंदर कमजोरी है। जी, मेल कमजोर है, उसकी टक्कर का नहीं है, बिल्कुल के बराबर का नहीं है। तो कोशिश ये करें कि फीमेल को उसी चीज़ में भी आप रहने दें लेकिन फीमेल को हटा दें वहाँ से और देखें डाइट डबल कर दें।
मैं आज आपको फिर एक बात बहुत अच्छी बात आपने सवाल बहुत ज़बरदस्त किया है। मेल ऐसा होता है कि हमारे यहाँ लोगों को मालूम नहीं होता कि हार्मोन्स कब एक्टिव हो रहे हैं। बर्ड्स के हार्मोन्स एक्टिव करने के लिए दोनों का एक उम्र होना ज़रूरी होता है। और कभी ऐसा होता है कि आपने दाना पानी लगाया, जो परिंदा पहले दाने पे आया वो सब अच्छा खा के चला गया, अब जो दाना बच गया वो दूसरे परिंदे ने आके खाया। अब जिसने कम विटामिन वाला दाना था वो तो उस देर में आने वाले को मिला, और जो ज़्यादा विटामिन वाला दाना था वो शुरू के परिंदा आके खा के चला गया। तो ये भी प्रॉब्लम आता है कि एक परिंदा ज़्यादा खा लेता है और एक कम खाता है। एक मेन चीज़ यहाँ पर फीमेल अक्सर आपने देखा होगा कि फीमेल पहले आती है जी। और दाना खा के स्पेशली इसके अंदर सीड्स, सनफ्लावर और मूंगफली। हाँ। मूंगफली आप मैक्सिमम 3 से 4 मिनट में सारी मूंगफलियाँ बिल्कुल खत्म होती हैं, और मेल के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी ही मूंगफली होती है। बिल्कुल मूंगफली होती है। और असल वजह ये होती है हमारे यहाँ, और चीज़ें ऐसी होती है कि हम जो है ना इनको ड्राई फ्रूट भी डालते हैं। तो हमारी कोशिश ये होती है हम इस अंदाज में छोटे छोटे पीस डालें कि मेल फीमेल दोनों के दोनों खा लें। और जब हम देखते हैं कि फ़ीमेल मेल को खाने नहीं दे रही है तो हम वो ड्राई फ्रूट 2 हिस्सों में लगा देते हैं। नर के लिए अलहदा कटोरी रख देते हैं, मादी के लिए अलहदा रख देते हैं, एक ही केज में। अच्छा शकील भाई, इस वक्त ड्राई फ्रूट लगाने का अभी क्या क्या चीज़ और कितने पीरियड तक हम लगाएंगे? देखिए अभी ड्राई फ्रूट का सीज़न शुरू हो गया। अब अखरोट, बादाम और पिस्ता और 5 गोंद आता है वो ले लें, जो दरख्तों से गोंद निकलता है वो ले लें। और उसके बाद 5 मगज़ आता है। ये चीज़ें हम एक एक पाव ले लें सारी, और उसको एक ब्लेंडर में डाल के उसके छोटे छोटे पीस बना लें। उसके बाद जोड़े को कम से कम 1 चम्मच भर के लगाएं एक जोड़े को। ऐसा हो जाएगा कि आप अगर 1 किलो बनाएंगे तो आपका पूरा ब्रीडिंग सीज़न बआसानी निकल जाएगा थोड़े थोड़े से जोड़ों में। अब आप 100 जोड़ों में अगर 1 किलो लेंगे तो वो एक दिन में साफ़ हो जाएगा। अच्छा एक चीज़ लोगों को मेंशन करते हैं कि ये सिर्फ जब तक लगाना जब तक अंडे आ जाएं, जी हाँ। और अंडों के बाद फिर जब ब्रीड पे आए, जब बच्चे आप हटा लें तो दोबारा उस वक्त लगाएं। देखिए तरीक़ेकार भी यही होता है कि अगर आप एक चीज़ परिंदों को गर्म करने के लिए, उसके हार्मोन्स एक्टिव करने के लिए जो उसको ड्राई फ्रूट, जो उसको सॉफ्ट फूड दे रहे हैं और जो उसको गर्म दाना दे रहे हैं वो एक लिमिट में देंगे। वो आप अनलिमिट नहीं दे सकते हैं। उसकी असल वजह है अगर आप अनलिमिट देंगे तो इधर उसने अंडे रखे, फिर मादा गर्म हुई एग्रेसिव, फिर मादा हीट पर आई, फिर उन्हें अंडे दे दिए। पुराने अंडों में से बच्चे निकल नहीं पाए, नए अंडे फिर आ गए। ऐसा मुमकिन है। और ऐसा मुमकिन होने के साथ इस तरह हो जाता है कि पुराने अंडे ख़राब हो जाते हैं और नए अंडे सही मानों में उनके अंदर कैल्शियम होता ही नहीं है। कभी कभार ऐसा भी होता है कि वो अपने बच्चों को ही मार देते हैं, बस। हुए अंडे और बच्चे चंद दिन के हुए और वो फिर फीमेल एग्रेसिव भी उन्हें बच्चों पे अटैक कर दिया और बच्चे एक्सपायर हो गए। तो ये भी पॉसिबल है। तो इस चीज़ को हम देखते हैं कि जैसे ही अंडा आया हमने फौरी तौर पे गरम खाने को स्टॉप किया। अच्छा इसमें गरम में ड्राई फ्रूट है, मूंगफली खत्म नहीं करेंगे? देखिए पूरे सीजन में हाँ मूंगफली हम इसलिए ख़त्म नहीं करेंगे ना, उसकी लिमिट होगी, अनलिमिट नहीं होगी। जब हमें हार्मोन्स एक्टिव करने तो उस टाइम अनलिमिट दे सकते हैं हम, क्योंकि अनलिमिट देने का मकसद है हम चाह रहे हैं अंडे आ जाएँ। जैसे ही अंडे आए फिर हम एक मकदार देंगे, एक मैक्सिमम मकदार देंगे। एक जोड़े को 6 दाने, 5 दाने, 4 दाने पीनट्स के डलेंगे, तो वो उसी हिसाब से डलेंगे। जब अंडे नहीं आते हैं, जोड़े को ओके करना होता है, उस टाइम तो हम 15 दाने भी डाल देते हैं। और छिली हुई फली के दाने इसलिए डाल देते हैं ताकि परिंदों को मज़ाहमत करना ना पड़े, वो एक दाना पूरा उठाए, पूरा का पूरा खा ले। ऐसा होता है परिंदा मूंगफली पकड़ता है, आधी खाता है और आधी फेंक देता है। ठीक है। अभी आपके पास कौन से बर्ड्स हैं, ऐसे बर्ड्स की तरफ चलते हैं। काफ़ी सारे सवाल हो गए। आप दोस्तों को जो सवाल हो आप कमेंट कर देंगे, नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह आपके पास दोबारा इंशाल्लाह आएंगे और आपसे सवाल करेंगे। देखिए अभी जो मेरे पास ना फूड सेल करने वाले जो बर्ड हैं वो हैं तकरीबन मेरे पास एक ग्रीन रिंगनेक का ब्रीडिंग और टॉकिंग पेयर है, ये है। हाँ ब्रीडिंग भी करेगा और टॉकिंग भी करेगा। अच्छा एक मेरे पास ये ब्लू फ्रंटेड अमेज़ॉन है, हाथ पे बैठ के अपना टॉकिंग करता है। फिर मेरे पास एक ये ऑरेंज विंग अमेज़ॉन है, ये भी टॉकिंग वाला है। अच्छा प्लम हेड का जोड़ा है मेरे पास, ठीक है जी। ये भी ब्रीडिंग पर्पस के लिए? हाँ ये ब्रीडिंग पर्पस के लिए, टॉकिंग भी करेगा मगर इतना वो नहीं है। अच्छा वो बच्चे हैं छोटे, वो जैसे पट्टे हैं, जब बड़े होंगे तो वो फिर अपने सेटिंग पे करेंगे वो, ठीक है जी। फिर मेरे पास यहाँ कुछ कबूतर की वैरायटी है। अच्छा ये ब्लैक टेल, हाँ ये मेरे पास ब्लैक टेल लका हैं, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत इंपोर्टेड हैं। ये लोकल में अब ज़्यादा हो गए, पहले तो बड़े एक्सपेंसिव हुआ करते थे, अब ज़रा सा ये मेरे पास लोकल में आ गए हैं, ठीक है जी। ये एक फ़ीमेल है, अपना इसके मेल की तलाश है। अच्छा एक ये मॉलिकन कॉकटू का बच्चा है मेरे पास, ये फॉर सेल है और इंशाल्लाह ताला ये तकरीबन पिछले साल का है। इसके पेरेंट्स हैं मेरे पास। अच्छा, वो हाँ घर लोकल ब्रीड है मेरे घर की, माशाल्लाह बहुत अच्छी सेटिंग में आ गया ये बच्चा, और ये भी फॉर सेल है, ठीक है जी। ये मेल बना था, हमने इसको टेम इसलिए नहीं किया ना, ये शुरू से बहुत ज़्यादा शरारती था, एग्रेसिव बर्ड था, वो हाथ पे नहीं बैठता था,
झगड़ा करता था। अच्छा जी, एक मेरे पास ये ब्रीडिंग वाला जोड़ा है ब्लैक टेल का, ये हाँ मेरे ख्याल एक लेग कर लिया है इसने मेरे ख्याल से, तो शायद हाँ एक जोड़ा ये है मेरे पास, ये फोर सेल वाला है। और मॉलिकन का मुझे ब्रीडर पेयर फोर सेल करना है। अगर आपके चैनल के तवज्जुह से किसी शख्स को चाहिए तो इंशाल्लाह मुझसे रब्ता कर सकते हो। दोनों में से कोई सा भी ले हम दे देंगे, इनकार नहीं करेंगे। चलिए शकील भाई, कुर्सी ले लें, कुर्सी पे खड़े होकर बना लेंगे। ये मेरे पास जो चार्ट है वो कॉकरटू का है। अच्छा, इसमें बहुत सारी ऐसी नस्लें हैं कॉकरटू की जो बेसिकली कराची में मौजूद हैं, और बहुत सी ऐसी हैं जो अभी तक लोगों ने देखी भी नहीं है। वो नेट के ज़रिए लोग देख सकते हैं, या फिर अपना जोग्राफिक पे प्रोग्राम होते हैं वहाँ देख सकते हैं। नहीं तो फिर जो बड़े बड़े कराची में शौकीन मौजूद हैं, इवन पंजाब में शौकीन मौजूद हैं और कराची में बड़े शौकीन मौजूद हैं, उनके पास भी क्वांटिटी नहीं है। एक दो पेयर, बहुत बड़ी क्वांटिटी में नहीं होंगे उनके पास, एक दो पेयर होंगे। यार एक पेयर हमने मंगवा लिया था, बहुत महंगा पड़ा मगर शौक के लिए, वो भी इम्पोर्टेड लोकल नहीं। अब वो 2-3 साल रखने के बाद उसकी ब्रीड लेंगे। हमारे यहाँ बेसिकली जो परिंदे चल रहे हैं वो नॉर्मल परिंदे पे लोग काम करते हैं, ग्रे पैरेट, अमेजोन, कॉकरटू और रिंगनेक और पहाड़ी। पाकिस्तान में मशहूर है, बस वही, बस जो मशहूर है बर्ड है वही चल रहे हैं। गाला जो है वो जी इसी फैमिली में आता है। ये जो गाला कॉकरटू है ये भी काकरटू की फैमिली में आता है, काकरटू फैमिली में आता है। ये बेसिकली चार्ट जो है वो काकरटू फैमिली का है। एक चीज गाला जो है वो लोग अलग समझते हैं, गाला भी काकरटू फैमिली नहीं, गाला भी काकरटू फैमिली से। यहाँ पर और करूँ कि जी। सन किन्योर एक बहुत बड़ी पूरी फैमिली है, उसको सिर्फ एक सन किन्योर को येलो वाला समझते हैं कि ये वही बर्ड है, और लोगों को इस बारे में बिल्कुल अवेयरनेस नहीं है। आज मैं उनके अवेयरनेस के लिए एक बहुत अच्छी बात बताना चाहूँगा आपके चैनल के तवज्जो से कि सन कैन्योर जो फैमिली है वो तकरीबन 35 नस्लें मौजूद हैं कैन्योर फैमिली में, बल्कि अब तो शायद 50 पे भी कांटा अबब हो गया, क्योंकि कैन्योर फैमिली इतनी बड़ी है कि इसके अंदर 1 से शुरू होता है तो 50 तक तो मेरी जान पहचान है कि इतने लोगों के पास कैन्योर फैमिली मौजूद है। और इवन हॉलैंड में इससे भी कहीं ज़्यादा आगे काम हो चुका है। अच्छा, फैमिली के बाद फिर म्यूटेशंस आ जाती हैं उसके। अच्छा, बेसिकली म्यूटेशन में ऐसा होता है कि लोगों को मालूम नहीं होता है कि कौन से अपना फैमिली को किसके साथ क्रॉस। काकरटू अगर है तो हम मॉलिकन काकरटू को टाइट्रॉन के साथ लगाएंगे तो इसकी एक अलहदा फैमिली बन जाएगी, वो हाई बर्ड आ जाएगा और बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होगा। इसमें फिर एक चीज़ यहाँ पर ये भी है कि डीएनए मैच होना चाहिए। अगर डीएनए मैच नहीं होगा तो चाहे जितना भी बर्ड्स क्रॉस कर ले वो रिजल्ट नहीं देखिए, देगा। अगर डीएनए मैच करेंगे जब तो ब्रीड आएगी। नहीं, बहुत सारे दोस्तों को नहीं पता होता। अब जिन दोस्तों को नहीं पता उनके अवेयरनेस के लिए हमने मुख्तलिफ चैनलों पे अपने प्रोग्राम के ज़रिए और बहुत सी ऐसी चीज़ों के ज़रिए हमने लोगों को बताना चाहा। अवेयरनेस का मकसद ही ये था मेरा कि यार जिस चीज़ के बारे में आपको पता नहीं है मालूमात करें, मालूमात के बाद फिर आप पता करें कि यार हमने एक चीज़ ली है, इस बारे में हम क्या कर सकते हैं। अब मैंने तो पहले लोगों से गुजारिश की है कि यार आप चैनल पूरा देखें, और जो चैनल पे काम करने वाला बंदा है उसकी मेहनत देखते हुए आप ये देखें कि यार उसने इतनी वीडियो के लिए इतना टाइम वक्त निकाला। वीडियो का मकसद 1 मिनट का काम नहीं है, सारा दिन वक्त हो जाता है जब कहीं जाके अच्छी वीडियो हाथ आती है। उसके बाद उस वीडियो को अगर आप एंड तक देखते हैं और जो उसमें मालूमात है वो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। अब अमूमन लोग बेवकूफ़ी के सवाल कर रहे थे कि यार ग्रे पैरेट का हम पहाड़ी के साथ जोड़ा लगा दें, तो मैंने यार एक अलहदा स्पीशीज़ है और एक अलहदा है। खैर, आपके सवाल का जवाब ये है कि इसका नहीं हो सकता कुछ भी, और अगर आपका दिल चाहे तो मैं इस बारे में कोई मेरे कमेंट्स नहीं, मैं कहता हूँ हर नस्ल को दूसरी नस्ल से क्रॉस कराने का जवाज़ ही नहीं बनता है। यहाँ पर आपको छोटी मिसाल दूँ कि क्रॉस जो है, जिसकी एक फैमिली है रिंगनेक फैमिली, ठीक है, बहुत बड़ी फैमिली है पाकिस्तान में। अब जाके जो है ये कलर नजर आए जी, वरना लोगों को इतने ज़्यादा से कलर नहीं था। बिल्कुल सही। रिंगनेक के जितने भी फैमिली म्यूटेशंस हैं वहाँ पर सारे कलर क्रॉस हो सकते हैं, बिल्कुल सही हो सकते हैं। मगर ऐसा है कि अगर आप रिंगनेक जो है आप उसको रिंगनेक से क्रॉस करा सकते हैं, मगर अगर आप रिंगनेक को अमेज़ॉन से क्रॉस कराएंगे कैसे हो जाएगा? नहीं होगा। और लोग ये इस तरीके के सवालात बहुत ज़्यादा करते हैं। अब लोगों को अगर मैंने बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी, मैंने अब चैनल के ज़रिए आपको दाना पानी, सब्ज़ी, फल फ्रूट हर चीज़ के बारे में बता दिया है। अब आप चैनल देखें और वहाँ से जो है ना पूरी अवेयरनेस ले लें। फिर भी लोग परेशान करते हैं कि नहीं यार आप बताओ। मैंने चैनल के ज़रिए मुख्तलिफ लोगों को कोई एक चैनल पे डिपेंड नहीं किया कि नहीं एक चैनल आके बताएगा उसी को आप देखें। मैंने डिफरेंट अंदाज में बहुत सारे चैनल वाले हैं उन सबको मैंने ये बात वाज़ेह की है कि यार आप मुकम्मल प्रोग्राम तफसीली दें, क्योंकि तफसीली प्रोग्राम जब तक आप नहीं देंगे जब तक लोगों में अवेयरनेस नहीं आएगी। लोगों में अवेयरनेस आने का मकसद ही है कि मैं जो लोगों को बताना चाह रहा हूँ वो उन तक पहुँच जाए।
अब उन तक एक चीज़ पहुंच नहीं पा रही है, जाहिर सी बात है वो बेचारे डिस्टर्ब हैं, परेशान हैं। और इस मकसद के लिए मैं तो ये चाहता हूँ कि लोग इस बारे में मुकम्मल मालूमात जब तक उनके पास नहीं जाएगी, जब तक वो इस किस्म के सवालात करते रहेंगे। ठीक है जनाब, आज आपके जो सवाल हो इस वीडियो के नीचे आप मज़ीद सवाल कर सकते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम इनसे दोबारा मुलाकात होगी तो वो सवाल इनके ज़रूर इनसे करेंगे और उसका जवाब आपसे उसको मिलेंगे। ज़रूर, लेकिन इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सर, टाइम बहुत दिया और नो प्रॉब्लम। उम्मीद है लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। बिल्कुल, मेरी तो कोशिश ये है कि लोग आपके चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें, जिससे उनको न्यू लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। और इंशाल्लाह एक नए प्रोग्राम और नए टॉपिक के साथ ज़रूर आप लोगों के सामने हाजिर होंगे इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़।